हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों को स्वागत है शंकर यादव ऑफिशियल में। तो दोस्तों, जो हमारा फ्राटा फैन है ये सही है और ठीक है। जब इसमें हम सप्लाई देते हैं तो ये रनिंग नहीं कर रहा, चल नहीं रहा है। और जैसे कि आपके सामने हम स्विच को यहाँ पर ऑन कर रहे हैं तो देखिए गूं गूं करके आवाज़ आ रहा है। इसको हाथ से भी घुमाने पे नहीं चल रहा है। इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है, इसे हम बंद कर देते हैं। इस जो है इसको ऐसा क्यों प्रॉब्लम आता है और इसमें क्या दिक्कत है, ये सब की पूरी जानकारी जो है हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिए। तो जो लोग नए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटी को जरूर प्रेस कीजिएगा ऐसी नई नई वीडियो देखने के लिए। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम इस मोटर को खोलेंगे। तो मोटर खोलने से पहले हम जो ब्लेड को खोल लेंगे और इस जाली को खोलेंगे। इसके ऊपर भी एक जाली रहती है जिसे हम खोल लिए हैं। तो फ्रेंड चलिए इसे हम खोल लेते हैं। दोस्त, हमारा फ्राटा फैन के बीच के मोटर का जो खजाना है इसे हम निकाल लाए हैं। तो आप लोग जैसे देख सकते हैं ये बैरिंग है। बैरिंग के ऊपर एक सील लगी रहती है, लॉक लगा रहता है। लॉक के बाद एक सील लगी रहती है, जैसे कि ऐसे मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। और एक ये रबड़ है। सील इसलिए लगी रहती है कि इससे धूल मिट्टी गर्दा इसके अंदर न जाए। वो निकल गई है चलते चलते, हमको लगता है बैरिंग में कटिंग आ गई है। तो इसे पहले हम साफ़ कर लेते हैं अच्छी तरह से। साफ़ करने के बाद और बाहर भी जितने कचरे हैं इसे भी साफ़ कर लेते हैं। और इसके बाद हम बताएंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम थी, हमारा फैन क्यों नहीं चल रहा था। फ्रेंड, जिस तरह इस साइड बैरिंग है उसी तरह इस साइड भी एक बैरिंग है। इस बैरिंग को हम खोल लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए, इस तरह हम यहाँ बैरिंग के ऊपर जो कैप लगा हुआ है इसको निकाल दिए हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लगा हुआ है और इसका सही है। अब फ्रेंड यहाँ से हम इस तरह निकाल लेते हैं। फ्रेंड, ये जो है हमारा जो फ्राटा फैन गूं की आवाज़ आ रहा था और चल नहीं रहा था। जब हम इस पर सप्लाई करंट देते थे तो वो वहीं पर मैग्नेट बन के रुक जाता था और घुमाने में भी नहीं घूम रहा था। तो हमारा जो है पंखा वाइंडिंग वो सही है और बैरिंग में प्रॉब्लम है, जो हम बताने वाले थे कि इसके अंदर क्या दिक्कत है, क्यों ऐसा हो रहा था। तो ये बैरिंग जो है बैरिंग घिस गई है, जो इसके अंदर या तो सॉफ्ट घिसा रहता है तब ऐसा प्रॉब्लम आता है,
और नहीं तो बैरिंग कट गई रहती है, तब ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो यहाँ पर जैसे कि हम आप लोगों को दिखा दे रहे हैं, बैरिंग यहाँ पर बैठ जाती है हमारी बैरिंग। तो ऐसे ही हमारे जो है मेन मोटर में है वहाँ पर भी ऐसे ही लगा रहता है। तो यहाँ पर हम टाँचा मार के बैरिंग को अच्छे तरह से जाम कर देंगे, वापस सही हो जाएगा। या तो सॉफ्ट खराब है या कट गया है तो इसे हमें चेंज करना पड़ेगा, या तो फिर वहाँ पर टाँचा मार के बैरिंग को बैठाना। बैरिंग की ही प्रॉब्लम से आती है, ये फर्राटा फैन में नहीं बल्कि सीलिंग फैन में भी ऐसी दिक्कतें आती हैं जो पंखे में से आवाज़ आना लगता है। तो चलिए फ्रेंड, अब इसे हम जो है इसमें फिट करेंगे अच्छे तरह से। और इसमें पहले टाँचा मार लेते हैं और फिर इसको इसमें फिट करेंगे। फिर उसके बाद अपने फर्राटे फैन को हम चेक करके दिखाएंगे ये सही चल रहा है या नहीं। फ्रेंड, इसमें जो है हम इसको फिट करेंगे इस तरह। तो फ्रेंड, इस तरह हम इसके अंदर फिट कर देंगे और इसके ऊपर से हम इसको लगा देंगे इस तरह। अब फ्रेंड, इस तरह हम इसे टाइट कर देंगे। दोस्त, अब यहाँ पर हमारा फर्राटा फैन बन के तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसे हम फिट करते हैं मोटर को यहाँ पर लाके फिट करते हैं। और हमें कुछ कचरा दिखाई दे रहा है, इसे हम थोड़ा साफ कर लेते हैं अच्छी तरह से। आप हल्के हाथ से ही साफ कीजिएगा इसमें जो भी कचरा है। और इसे हम थोड़ा से वीडियो को फास्ट कर लेते हैं, इसे फटाफट बैठा लेते हैं। बैठाने के बाद फिर हम आप लोगों को आगे बताते हैं। दोस्त, अब इसे हम अच्छी तरह से इधर से टाइट कर दिए हैं। अब इसको हम घुमा लेते हैं, आगे की तरफ कर लेते हैं। तो आगे की तरफ अब हम इसे जो आगे का इसका खजाना है इसे हम बैठा लेंगे। तो इसे हम अच्छी तरह से इस तरह और आराम से हाथ से दबाएंगे तो वो जगह पे जाके मतलब जितना दूर उसका खांचा है वहाँ पर जाके बैठ जाएगा अच्छी तरह से। अगर खांचे में नहीं बैठेगा तो अब तक आप कितना भी दबाइएगा नहीं बैठेगा। अब इसे हम इस तरह घुमा लेते हैं, जहां हमारा स्क्रू है जहां पर इसे हम टाइट करेंगे उसके सेंटर में कर लेते हैं। और सेंटर में करने के बाद यहाँ पर 4 स्क्रू या 3 स्क्रू लगे रहते हैं, तो इसमें 3 स्क्रू है। 3 स्क्रू को हम यहाँ पर टाइट कर लेंगे। टाइट करने से पहले हम एक बार घुमा के देख लेते हैं कि हमारा जो मोटर है वो सही घूम रहा है या नहीं, ये कहीं ऊपर नीचे तो नहीं बैठा हुआ है। इसे हम टाइट करने से पहले ही एक बार अच्छे तरह से घुमा के चेक करके देख लेंगे। उसके बाद जो है स्क्रू, तीनों स्क्रू को बराबर हम टाइट करेंगे, ताकि आगे पीछे ऐसा ना हो कि आगे पीछे टाइट हो जाए। और जब हम इसको टाइट करेंगे तो बराबर ही टाइट करेंगे। तो यहाँ पर बोल्ट को हम लगा देते हैं और इसे हम अच्छे तरह से टाइट कर देते हैं। इसे हम अच्छे तरह से टाइट कर देते हैं। चलिए वीडियो थोड़ा फास्ट कर लेते हैं, तो जल्दी टाइट कर लेते हैं। अब इसे टाइट करने के बाद अच्छी तरह से हम एक बार फिर चेक कर लेंगे। तो अब चलिए यहाँ पर हम कनेक्शन कर लेते हैं कैपेसिटर में। तो फ्रेंड, इस पंखे में 4 वायर है और इसमें जो है स्विच नहीं है, हम बिना स्विच के जुगाड़ से ही चला रहे हैं, ऐसे डायरेक्ट बिना स्विच के चला रहे हैं।
तो कैपेसिटर के से में से जो है 2 वायर होते हैं कैपेसिटर में से हम जोड़ देंगे इसमें एक वायर, और एक वायर देखिए आप दोनों जो पंखे में से 2 वायर आए हुए हैं वो दोनों को एक में करके हम मेन सप्लाई में दे देंगे। एक हमारा रनिंग हो जाएगा और एक स्टार्टिंग का हो जाएगा। तो इस तरह हम कनेक्शन कर लेंगे अच्छी तरह से और उसके ऊपर टेप मार देंगे। टेप मारने के बाद अगर आप लोगों को कैपेसिटर का कनेक्शन जानना है, सीखना है, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कहिए। अब चलिए यहाँ पर कंप्लीट हमारा कैपेसिटर का कनेक्शन हो गया है। तो अब यहाँ पर हम पंखे को चालू करके एक बार देख लेते हैं। तो देखिए पंखा हमारा चालू हो गया और रनिंग भी अच्छे से कर रहा है। तो एक बार हम और चालू कर लेते हैं और चालू करके यहाँ पर चेक कर लेते हैं टेस्टर से इसमें करंट सप्लाई तो नहीं आ रही है पंखे में, क्योंकि फराटे पंखे में करंट ज़्यादा उतरता है। तो चलिए अब इसे हम जो है जाली को फिट कर लेते हैं। और जाली को फिट करने के लिए हम थोड़ा वीडियो को और फास्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हम जाली को अच्छे तरह से फिट कर लिए हैं, टाइट कर दिए हैं। तो चलिए अब हम पंखे को चालू करके देखते हैं हमारा पंखा जो है किस तरह रनिंग करता है, कितना हवा देता है, और आवाज़ भी थोड़ा कम हो गया है पहले से। तो देखिए ये काफ़ी अच्छा बन के तैयार हो गया, अभी बीच में नहीं रुक रहा है। तो वीडियो कैसा लगा एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जो लोग नए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।